तो फ्रेंड्स, पहले आप ये म्यूजिक सुनिए। इस तरह के साउंड इफेक्ट आप भी लगाना चाहते हैं? चलिए बताती हूँ कि आप इस साउंड इफेक्ट कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। फनी साउंड डाउनलोड करने के सबसे पहले गूगल पे आ जाना होगा और यहाँ पे लिखना होगा माई इंस्टेंट। तो जो पहला वाला वेबसाइट आएगा यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे बहुत सारे साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे आपको। यहाँ पे देखिए, मैं सुना देती हूँ आपको। ये देखिए इस तरह से, नीचे और भी है। और नीचे देखिए फ्रेंड्स, वी मोर बटन्स पर आ रहा है, यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसके बाद यहाँ पे जितने भी ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट है फनी, सभी साउंड इफेक्ट आपको मिल जाएंगे, आप सुन सकते हैं। देखिए इस तरह से, यहाँ पे इस तरह से बहुत सारे आपको फनी साउंड मिल जाएंगे। तो इसको डाउनलोड कैसे करना है वो मैं आपको बताती हूँ। कि जो भी आपको डाउनलोड करना है, जो भी आपको साउंड डाउनलोड करना है नो जो लिखा हुआ है, तो यहाँ पे नीचे आएंगे तो यहाँ पे देखिए डाउनलोड MP3 दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पे क्लिक कर देंगे। और देखिए फ्रेंड, इस तरह से आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा देखिए, अगर आपको कोई और भी डाउनलोड करना है, अभी मजा आएगा ना भिड़ो। और फिर नीचे आ जाएंगे और डाउनलोड MP3 दिखा जा रहा है, यहाँ पे क्लिक करेंगे। मैंने डाउनलोड किया हुआ है इसलिए इसे दिखा रहा है, तो मैं इसको वापस से डाउनलोड कर लेती हूँ। तो इस तरह से डाउनलोड हो गया। इस तरह से आप कोई भी फ़नी साउंड, इस तरह से आप कोई भी फ़नी साउंड डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी हो, लाइक शेयर कर दीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।